भाई कहन पकड़ो इधर। ये देखो साहिब आ रहे हैं। वो मगरमच्छ है, मैं आपको दूंगा। ये है पहले नंबर में हमें मगरमच्छ मिला है। वो मगरमच्छ बहुत सोना है, यहाँ से आ सकते हैं। डर डर लग रहा है मुझे गाइस। ये देखो मगरमच्छ की आंखें खुली हैं। ये देखें अरसल अरसल मेरे साथ आ गया। दो मगरमच्छ। एक वो तो इतने ज्यादा है। किधर है? एक ये एक पीछे हो गया है। आ जाओ आगे वाले जानवर देखते हैं। मगरमच्छ बहुत डरावना है। वो देखो बुलबुल ये देख अरसल है। ये क्या है? वो टिकटा लेंगे। इधर आ जा। ओ यार डर बहुत लगन है। पहली बार कौन मगरमच्छ। मगरमच्छ उसने मुंह ऊपर कर लिया। मैं जा रहा हूँ यहाँ से, डर लग रहा है। बहुत बड़ा है ये देखिए। वो उनको मगरमच्छ नजर आ गया। वो असली वो एक और है जिंदा जिंदा। वो एक जिंदा पड़ा क्रोकोडाइल। वो वाइट कलर का। ये देखो इधर है वाइट कलर का। वो देखो वाइट कलर का। वाइट कलर का। ये देखें रैबिट रैबिट मोर ने पंख हिलाए। मोर ने पंख हिलाए। मोर ने पंख हिलाए। वो डर गया, नीचे कर लिया उसने पंख नीचे कर लिए। ये इसको कहते हैं कमादी कुकर। ये जो सा ऊपर चढ़ उसने फिर खिला लिया इसने पंख। मोर यहाँ देखो इधर मोर। ये देखो अरसल ले रहा। अरसल बहुत डर के खड़ा हो गया। मोर ने पंख। ये रैबिट के बच्चे भी आए हैं। वो देखे मोर। वो दिखा रहे हैं रास्ता। तो अब आ रहे हैं ऐसे सीधा। फिर अब हम यहाँ सीधा जाएंगे और नहाएंगे। आ जाओ। वो भाग गया। कितना शियार है मेरे पास आके भाग गया। अरसल आ जाओ। चश्मिश आ रहा है। वो भाग गया चश्मिश। चश्मिश भी बहुत शियार है। मैंने अपने पास बुलाया है बहुत। पीते हैं पानी भी। पानी पीना है पीते हैं। क्रोकोडाइल कहाँ गया? नहीं अभी आ गया। आजो आजो भागो।
पानी पीना। मरा नहीं है, जिंदा है वो। देखो अब थोड़ा सा हिला, पहले देखना था तो अब देखें। इन्होंने डबल डबल लगाया जंगला, थोड़ा सा फर्क आया है। इसके अंदर जाए ना कहीं तो फिर बताएगा मरा है या जिंदा है, फिर ही पता लगेगा मरा या जिंदा है। आ जाओ यहाँ। उन्होंने अभी भी पर खिलाए हैं, वो भी है, कब कब खिला कर रखा, ये भी है। ये देखो अमरूद खा रहे हैं। अभी उनका मूड नहीं है, पहले बोल रही थी चूड़ी खानी, मियां मिठू चूड़ी खानी। उसकी बनाओ ना, ये देखो इनको। अरसल लाते कहता मियां मिठू चूड़ी खानी, मियां मिठू चूड़ी खानी। कैसे कहते थे, कैसे मुझे भी दिखाओ करके। इधर आ जा, अर्दल इधर यार। अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम घर जा रहे हैं। सारा झुंड हमारा आ गया है। डांस करो अर्दल, अरसल पीछे जाओ। वो देखे अब नील गाय, नील ब्लू गाय, ब्लू बैल, नीली गाय। ये देख नील गाय, नीली नहीं है, ब्रॉन्जी है। ये भी है, ये देखो इतनी बैठी। इनके नाम का नहीं पता मुझे। नील गाय है। बहुत नील गाय है ना, सुन ले। नील गाय, ब्लू बैल नाम, ब्लू तो है नहीं, ना ही नील है। मजाक कर रहे हैं। नाम ही पता नहीं इन्होंने कैसे रखे हैं। ये देखें, ये भी बैठी है नीली गाय, ब्लू बैल इंग्लिश में। सफाई का ख्याल रखे हैं यहाँ। इधर भी बंद है जंगल का। ये ज्यादा हिरन, नील गाय, नील गाय वो पिछली गाय, ये भी नील गाय है। ये देखें आगे गया हुआ अरसल, गधा नहीं है, हिरन है। गधा नाम रखना इसका। ये देख गंदा।